रमजान के आखिरी 10 दिन ये मौका खो दिया तो पूरी जिंदगी पछताना पड़ेगा। रमजान के ये आखिरी 10 दिन कोई आम दिन नहीं है, बल्कि इसमें वो एक रात छुपी है जो 1000 महीनों से बेहतर है। लेकिन क्या हम इसे पहचान भी पाते हैं? जानने से पहले अगर आप भी सवाब की नीयत से लाइक करके कमेंट में लिखेंगे माशाअल्लाह तो इंशाअल्लाह आपको भी सवाब मिलेगा। नंबर 1, लैलतुल कद्र की तलाश। रसूल अल्लाह ने फरमाया, लैलतुल कद्र को रमजान के आखिरी 10 दिनों की ताकत रातों में तलाश करो। ये रात 83 साल 4 महीने की इबादत से भी बेहतर होती है। नंबर 2, जन्नत के दरवाजे खुले हैं। रसूल अल्लाह ने फरमाया, रमजान में जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शैतानों को कैद कर दिया जाता है अगर अब भी हम अल्लाह से माफी ना मांगे तो कब? नंबर 3, एतिकाफ और तौबा। रसूल अल्लाह रमजान के आखिरी 10 दिनों में मस्जिद में एतिकाफ करते थे और पूरी रात इबादत में बिताते थे। इसका मतलब ये 10 दिन सिर्फ खाना पीना कम करने के नहीं बल्कि अल्लाह से जुड़ने के हैं। अब सवाल ये है, क्या ये सब जानकर भी हम ये रातें ऐसे ही